रीजनल पुलिस ऑफिसर का जलालपुर पीरवारा में सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा। मुल्तान में जलालपुर पीरवारा के सैलाब मुतासरा इलाकों में रिलीफ और रेस्क्यू सरगर्मियां जारी। रीजनल पुलिस ऑफिसर मुल्तान कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सुहेल चौधरी बराह रास्त इन कार्रवाइयों की निगरानी कर रहे हैं। अब तक मुतासरा इलाकों से मजमूई तौर पर 4782 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। तर्जमान के मुताबिक रेस्क्यू 1122 ने 1477 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। प्राइवेट कश्तियों के जरिए 2631 अफराद को निकाला गया। पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयों में 674 अफराद को रिलीफ फराहम करते हुए बाहिफाजत मुंतकिल किया गया। रीजनल पुलिस ऑफिसर ने मौका पर मौजूद एहलकारों और इदारों के ताउन को सराहते हुए मुतासरा शहरियों को हर मुमकिन सहूलत और इमदाद फराहम की जा रही है।